खांसी जुकाम में रामबाण है ये घरेलू नुस्खे। खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी या ठंड के कारण हो सकती है। इन समस्याओं से निजात पाने के लिए किचन में मौजूद घरेलू नुस्खों की मदद ले सकते हैं। जानते हैं खांसी, जुकाम, सर्दी और होने वाले नुस्खों के बारे में। नंबर 1, हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफी फायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कीटाणु से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेजी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज मौजूद रहती है जो कि इन्फेक्शन से लड़ती है। इसकी एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में आराम पहुंचाती है। नंबर 2, जितना हो सके हल्का गुनगुना पानी पिए। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। नंबर 3, आधा चम्मच शहद में एक चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदे डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुकाम से राहत मिलेगी। नंबर 4, हल्का गुनगुना पानी पीने में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफी पुराना नुस्खा है। नंबर 5, अदरक को छोटे टुकड़ों में काटे और उसमें नमक मिलाए। इसे खा ले। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। नंबर 6, लहसुन को घी में भून ले और गरम गरम ही खा ले। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार रहेगा। नंबर 7, भेंडी तो पहले ही शरीर गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से जुकाम पर काफी असर होगा। नंबर 8, अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफी राहत मिलेगी। नंबर 9, आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को इजाफा करता है। नंबर 10, अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसे शहद भी मिलाया जा सकता है। नंबर 11, अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, आराम मिलेगा। तो दोस्तों, ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। स्टे हेल्दी।